إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان ملت اسلامیہ، نوجوان دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 29 جمادی الاول 1444 جی مطابق 23 دسمبر سن 2022 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ آپ حضرات کی خدمت میں آنے والے ایک خطرناک جھوٹ سے پردہ اٹھانے کی کوشش ہوگی. شاید آپ سوچ رہے ہوں کہ وہ کون سا جھوٹ ہے. وہ دنیا کا بہت بڑا جھوٹ ہے. وہ اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ اس سے بڑا جھوٹ کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے، اور نہ اتنا بڑا جھوٹا کوئی ہو سکتا ہے جس نے یہ جھوٹ گڑھا ہے اور گڑھ کر کے بہتان تراشی کی ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالی اس موضوع پر قرآن و سنت کی روشنی میں آپ حضرات سے گفتگو ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سچ بات کہنے، حق بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حق بات بولنے اور حق بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانے کے ساتھ ساتھ ہمیں جھوٹ کو، باطل کو، غلط کو غلط بتا کر اللہ اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. عزیزان گرامی، اسلام ایک سچا دین ہے، اور جو اپنے دامن میں صداقت، عدالت، سچائی، ایمانداری اور صاف گوئی رکھتا ہے، صاف ستھری باتیں. اس کائنات کو بنانے والا کون ہے؟ اس دنیا کو، ہم کو، آپ کو، ذرے ذرے کا بنانے والا. اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. وہ جس کو چاہے تخت عطا فرمائے، جس کو چاہے تخت دار پر لٹکائے، جس کو چاہے حکومت و سلطنت سے نوازے، جسے چاہے گدا گر بنا دے، جسے چاہے امیر بنا دے، جسے چاہے شہنشاہ بنا دے، تمام خیر اور بھلائیاں اسی کے ہاتھ میں. قل هو الله احد. کفار مکہ نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے ہیں، ذرا اس اللہ کی ڈیفینیشن کیا ہے، تعریف کیا ہے؟ آپ جس معبود کے سامنے ایک معبود کی گواہی دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ صرف ایک ہی معبود ہے، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود حقیقی سچا معبود الا اللہ، صرف اللہ کے، اس معبود کی تعریف کیا ہے، تعارف کیا ہے، وہ کون ہے؟ تب اللہ تبارک و تعالی نے یہ سورہ مبارکہ، سورہ اخلاص نازل فرمائی، اخلاص خالص توحید والی سورہ، اور فرمایا قل، اے میرے حبیب آپ کہہ دو اللہ واحد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے،
बेनियाज है, हर चीज से बेनियाज है, भूख से, प्यास से, बीमारी से, मर्ज से, हर चीज से, किसी भी शर और आल से, औलाद से, बीवी से, बच्चे से, तुम्हारी अपनी इबादतों से, बंदगियों से, जमीन से, आसमान से, चांद से, जिसे तुम सबसे बड़ा समझते हो, उन तमाम सब चीजों से अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है। लम यलिद वलम यूलद, सबसे पहले क्या है, अल्लाह एक है। देखो आप भी, आप इसको सीखो, अपने दिमागों में बिठाओ। आपसे भी कोई सवाल कर सकता है चलते फिरते मुशरिक, कोई भी मुशरिक सवाल कर सकता है कि आप जिस तौहीद की तरफ दावत दे रहे हैं, आप जिस माबूद की इबादत के लिए अपने सर तन की बाजी लगाकर दुनिया के सामने सीना सिपर होकर के खड़े हो रहे हैं, आप जिस माबूद की तरफ लोगों को बुला रहे हैं, उस वो कौन है आपका अल्लाह, कौन है, कौन है आपका अल्लाह, उसकी तारीफ क्या है, कैसे हम, मतलब कोई भी चीज है जिसके ऊपर आपकी आस्था है, अकीदा है, अकीदत है, मोहब्बत है, जिसके लिए आप सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, पूरी दुनिया, दुनिया, बाल बच्चे सब कुछ छोड़ने के लिए आप तैयार हैं, आपको किसी की परवाह नहीं, सवाल एक के, वो क्या है, कौन है, यह है जवाब उसका। चार उसकी खूबियां हैं बुनियादी तौर पर, जिस रब को, जिस अल्लाह को हम अपना रब मानते हैं, हाकिम मानते हैं, पालनहार मानते हैं, ईश्वर कह लो आप उसे किसी भी जुबान में, जिसे हम गॉड कहते हैं इंग्लिश में, परमात्मा जिसको कहते हैं हिंदी संस्कृत में, जिसे हम रब कहते हैं, पालने वाला कौन है, कुल हुवल्लाह, वो अल्लाह है, वो कौन है, अल्लाह है जो एक है, तन्हा है, अकेला है, ला निद लहू वला समीअ लहू लैस कमिस्लिही शै, वो ऐसा है कि जिसके मिस्ल कोई नहीं, बेमिसाल है, बेनजीर है, अकेला है, तन्हा, लम यलिद, अल्लाह समद, वो बेनियाज है, ना उसके बी, उसको किसी चीज की जरूरत नहीं, उसको किसी चीज की जरूरत है, बेनियाज है हर चीज से। लम यलिद, ये दो दो, ये तीसरी चीज है, लम यलिद वलम यूलद, ना ही वो किसी से जना है और ना ही उसने किसी को जन्म दिया है, ना ही उससे किसी ने जन्म लिया है और ना ही उसने किसी को जन्म दिया है, या समझ रहे ना, लम यलिद वलम यूलद, तीसरी, चौथी, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और वो है जिसका कोई हमसर नहीं, कोई बराबर नहीं, उसका कोई बराबर कहना नहीं। ये चार खूबियां पूरी दुनिया के इंसानों के लिए, मुशरिकों के लिए चैलेंज है, ये कुल हुवल्लाहु अहद चैलेंज है पूरी दुनिया के लिए, मुसलमान जिसको अपना माबूद कहकर उसकी इबादत करता है, उसके ऊपर विश्वास करता है, बिलीव करता है, ईमान लाता है, वो कौन है, वो उसके अंदर ये चार खूबियां हैं। ऐ दुनिया के लोगों, जिनकी तुम पूजा करते हो, जिन्हें तुम अपना माबूद समझते हो, जिसे, जिन्हें तुम अपना मुश्किल गुशा समझते हो, हाजत रवा समझते हो, मददगार समझते हो, जिसके सामने तुम रुकू करते हो, जिसके सामने तुम सजदे करते हो, जिसके सामने तुम हाथ जोड़ते हो, प्रार्थनाएं करते हो, जिसके सामने बेटा बेटी की दरखास्तें करते हो, अपने नफा और नुकसान के लिए दुआएं करते हो, ये चार खूबियां उनमें भी दिखा दो, ये चार खूबियां उनमें भी दिखा दो। हाथ बुरहान को मिन कुल तुम सादिकीन, दलील लाओ अगर तुम वाकई सच्चे हो। यह है इस्लाम की सदाकत, इस्लाम की सच्चाई, यह है, आप इसको सीख लो, अपने दिमागों में बिठा लो, कभी तुमसे कोई अपने, तुम्हारे अपने अल्लाह का, खालिक का, मालिक का, राजिक का तारुफ पूछे तो कुल हुआ अल्लाह अहद पढ़ो, कुल हुआ, मैं उस माबूद हकीकी की इबादत करता हूं, उस रब को अपना अपना सर तन धन मन सब कुछ कुर्बान करता हूं, सब कुछ जो अकेला है, बेनियाज है, उससे किसी ने जन्म नहीं लिया और ना ही उसने किसी को जन्म दिया है, ना उसके कोई बेटा है, ना उसके कोई बेटी है, ना उसके कोई आल है, ना कोई औलाद है, ना उसके पत्नी है, ना उसके वाइफ है, ना उसकी बीवी है, ना उसका कोई हस्बैंड है, ना वो किसी का हस्बैंड है, ना वो किसी की मां है, ना किसी का बाप है। लम यलिद वलम यूलद, यह है उसकी शान, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और ना ही उसका कोई हमसरी करने वाला, बराबरी करने वाला है। समझ में बात आई, यह है हमारा
यह मुसलमानों का माबूद हकीकी। बखिया अगर जो लोग दूसरों को गैरों की इबादत और परस्तिश करते हैं, अगर मैं उनकी उनकी डिफिनेशन बताता चलूं तो मैं समझता हूं जितने भी इंसानों की पूजा करने वाले हैं सब दो नापाक रास्तों से निकले हुए लोग हैं, मर्द के नापाक रास्ते से, औरत के नापाक रास्ते से। पूछो तो, और जो नापाक रास्तों से निकला हो उसकी इबादत और बंदगी हो सकती? बोलो, हो सकती? हाँ, उनके माबूदों की डिफिनेशन यही है, बात ही खत्म। या तो हिलते जुलते नापाक रास्तों से पैदा हुए, और या तो मासूम बेजान, न बोल सकते, न खा सकते, न पी सकते, न चल सकते, न पी सकते, कुछ भी पास कुछ भी नहीं। ला यमलकून मिन क़िस्मीर, अजी वो एक खजूर के ऊपर जो छिलका होता है वो उसके भी मालिक नहीं है, वो अपनी जान के मालिक नहीं है, वो अपने अपने जिस्म के मालिक नहीं है, तो फिर किस चीज के क्या क्या तुम्हें दे सकते हैं? वल गरस, मैं उस रास्ते उस वहां नहीं जाना। आज मैं आप हजरात की खिदमत में उस सबसे बड़े ये जो सब झूठी है, बल्कि यूं समझ लें शिर्क तो सबसे बड़ा झूठ है, कायनात का सबसे बड़ा झूठ क्या है? शिर्क। और उसी की जिम्न से आज मैं गुफ्तगू करने वाला हूं। 25 तारीख को क्रिसमस डे आने वाला है, नसारा क्रिश्चियन ईसाई, ईसाई नहीं कहना चाहिए क्योंकि ईसाई ईसाई अगर है तो ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों को ईसाई कहते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को हम मानते हैं। آمن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير۔ مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ تمام رسولوں تمام نبیوں پر ایمان لاتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، محبت کرتے ہیں، تعظیم کرتے ہیں، تکریم کرتے ہیں، ان تمام کتابوں کے اوپر ایمان لاتے ہیں۔ آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله والقدر خير واليوم الاخر والقدر خير وشر۔ یہ ایمان ہے، چھ ایمان کے چھ ارکان ہیں۔ اللہ پر ایمان لانا، اللہ کے تمام فرشتوں پر ایمان لانا، اللہ کے تمام نازل کی گئی کتابوں پر ایمان لانا، چار بڑی کتابیں ہیں، توریت، زبور، انجیل ہے، اور آخری کتاب رب کا قرآن ہے جسے ہم قرآن کریم کہتے ہیں۔ سب کتابوں کے اوپر ایمان لانا ہمارا فرض ہے، ہم اگر ایک کتاب کے اوپر انکار کر دیں، ایمان نہ لائیں، تو ہم مسلمان کہلانے کے حقدار رہیں گے؟ بھلے موسیٰ علیہ السلام، بھلے عیسیٰ علیہ السلام، بھلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے کا دعویٰ کریں، لیکن اگر توریت کا انکار کر دیں کہ یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے، انجیل کا انکار کر دیں ہم نہیں مانتے انجیل، آپ مسلمان ہم مسلمان رہیں گے؟ سب کے اوپر مسلمان، چاہے 1,24,000 کم و بیش انبیاء اور رسول آئے، ہمارا فرض ہے۔ اسلام یہ ہم کو کہتا ہے کہ سب کا احترام کرو، سب کی عزت کرو، سب کے اوپر بلیو کرو، سب کے اوپر ایمان لاؤ۔ اگر سب کے اوپر ایمان لاتے ہوئے صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آپ انکار کر دیں، یا حضرت موسیٰ کا انکار کر دیں، یا حضرت یعنی کسی بھی نبی کسی بھی رسول کا آپ انکار کر دیں، آپ مسلمان کہلانے کے حقدار رہیں گے؟ کوئی بھی اسلام کے دائرے میں حال نہیں رہ سکتا، اسلام سے باہر ہو جائے۔ یہ ہے اسلام، اسلام نے ہمیں یہ ذہن دیا ہے، یہ سوچ دی ہے، یہ عقیدہ دیا ہے کہ سب کا احترام کرو، سب کی عزت کرو۔ یہ سارے رسول ہیں، سارے نبی ہیں۔ کسی کرسچن نے کسی موقع پر کسی اہل علم سے کہا کہ ہماری رواداری دیکھو اور ہماری محبت دیکھو کہ تمہارے دین نے ہماری بیٹیوں سے بھی شادی کرنے کا حکم دیا ہے، عیسائی کی لڑکیوں سے، یہودی کی لڑکیوں سے شادی کرنا جائز ہے، اسلام نے بتایا جائز ہے، کوئی حرج نہیں، کر لو۔ اور ایک تم ہو کہ تم اپنی بیٹیاں ہم کو نہیں دیتے، تم حرام کہتے ہو کہ مسلمان اپنی بیٹیاں کسی عیسائی کسی یہودی کو نہیں دے سکتا، حرام ہے۔ تو صاحب علم نے کہا وہ تم جانتے ہو اس کی وجہ کیا ہے؟ تمہاری بیٹیاں ہمارے لیے نکاح کر کے حلال کیوں ہیں اور ہماری بیٹیاں تمہارے لیے حرام کیوں ہیں نکاح کر کے بھی؟ سنو، تمہاری بیٹیاں اس لیے ہمارے لیے حلال ہیں کہ ہم تمہارے نبی پر بھی ایمان لاتے ہیں اور انہیں بھی اپنا نبی سمجھتے ہیں، ان کی تکریم کرتے ہیں، ان کی تعظیم کرتے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، ان کے اوپر ایمان لاتے ہیں، اس لیے اللہ کی یہ نعمت ہے۔ اللہ نے کہا تم ان کی بیٹیاں لے سکتے ہو۔
उनसे शादी कर सकते हो, और तुम इतने बदबख्त हो कि हमारे नबी पर ईमान नहीं लाते, हमारी किताब हमारे नबी के ऊपर जो किताब नाजिल हुई उसके ऊपर ईमान लाते नहीं लाते, इसलिए इस नेमत से तुम महरूम कर दिए गए हो, हमारी बेटियां तुम्हारे लिए हराम है। तो अजीजाने गिरामी, इस्लाम की ये उस तो वसीउ ज़र्फ कौन हुआ? वसीउ ज़र्फ तो मुसलमान हुए, इस्लाम हुआ। तुम तो तंग नजर हो गए, तुम तो अपने नबी के अलावा किसी को मानते नहीं। हमारे नबी को भी, हमारा नबी आखिरी नबी है, खातिमुन नबीयीन है। जिस तरह सूरज निकलने के बाद तमाम चांद और सितारे छुप जाते हैं, इसी तरह से हमारे नबी जब नबूवत का ताज पहनकर इस दुनिया में मबूस किए गए और नबी बनाए गए तो सारी नबूवतों की किताबें मनसूख कर दी गईं और सारे नबी छुप गए। आखिरी नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौकाना मूसा हय्यन लमा वसअहु इल्ला तिबाई। हजरत अबू हजरत उमर फारूक आजम तौरात का एक नुस्खा लेकर मस्जिद नबवी के गोशे में बैठे पढ़ रहे थे, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरे मुबारक पड़ी, आपका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। हजरत सैयद अबू बकर सिद्दीक ने देखा और कहा, अमा तरा बिवजह रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उमर, उमर नबी के चेहरे मुबारक की तरफ नहीं देख रहे, तुम क्या कर रहे हो? देखा तो चेहरा सुर्ख था, दौड़े दौड़े आए और अल्लाह के नबी के सामने घुटने टेक के बैठ गए। कहने लगे, आमंतु बिल्लाह रज़ीतु बिल्लाह रब्बन व बिलइस्लाम दीनन व बिमुहम्मद नबीय या रसूल अल्लाह, मैंने गलती क्या करी? मैं तो अल्लाह पर राजी रहने वाला, अल्लाह आपके ऊपर ईमान लाने वाला, कुरान पर ईमान लाने वाला। नबी कायनात ने फरमाया, अमुतहव्वकून अंतुम व अना बैना अज़हुरिकुम, मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूं और तुम कामक कलियां भटकने वाले बन रहे हो, क्या कर रहे हो, ये क्या पढ़ रहे हो? कहने लगे, तौरात का नुस्खा है, सुनो नबी की किताब जो नाजिल हुई थी उसका नुस्खा था। अल्लाह के नबी ने कहा, तुमको नहीं पता कि मेरे आने के बाद सारी किताबें खत्म कर दी जाती हैं, मंसूख हो जाती हैं। लौकान मूसा हय्यन लमा वसअहु इल्ला तिबाई, उमर सुनो, अगर मूसा भी जिंदा होते तो मेरी पैरवी के सिवा उन्हें कोई चारा ना होता, उनके ऊपर भी जरूरी था कि वो मेरी इत्तबा करे, मेरी पैरवी करे। मूसा कलीमुल्लाह, समझ रहे हैं आप? तो हम और आप और ये और वो और गैरू गैरू नथु खैरू जुम्मन जुबराती मुफ्ती मुफ्ता इमाम इम्मा क्या है? मूसा कलीमुल्लाह है, नबूवत का दौर पाएंगे ईसा, और ईसा तो खुद ही आएंगे। अलगरज कहने का मतलब यह है अजीजा निगरानी कि ये तमाम नबियों पर ईमान लाना, ये हमारे हमारे इस्लाम की दावत, हमारे इस्लाम ने, हमारे दीन ने हमको सिखलाया है और अपने मानने वालों के ऊपर ये जरूरी करार दिया है। क्या अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के 25 तारीख को कहते हैं, ये इस मौजू को बयान करने का सबब सिर्फ यह है कि हमारे वो मुसलमान कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज या शहरों में या तजारत करने वाले, सब कुछ इस्लाम चूंकि सबसे तजारत और बिजनेस और सबसे प्रेम और मोहब्बत और भाईचारगी से रहने का अमन और शांति से दर्श देता है, लेकिन कुछ उसूल और जाबते होते हैं इस्लाम ने बताए कि सबके साथ घुल मिल के रहो, लेकिन तुम्हारा जो तुम्हारी जो शनाख्त है, तुम्हारी जो पहचान है, तुम्हारा जो वकार है, तुम्हारा जो ईमान है, सब चीज से सौदा हो सकता है लेकिन ईमान से कभी सौदा हो सकता। इस्लाम में आमाल में बहुत सारी चीजें जिसमें लचक है, पानी नहीं है तो आप तयम्मुम कर लें, आप नमाज पढ़ लें, आपके पास पैसा नहीं है ज़कात देने के लायक नहीं है आप ज़कात न दें, माफ है, आपके पास पैसा नहीं है ताकत नहीं हज नहीं कर सकते, माफ है हज ना करें। बात समझ में आ रही? खड़े होके नमाज नहीं पढ़ सकते, कोई बात नहीं बैठ के नमाज पढ़ लो, बैठ के नहीं पढ़ सकते लेट के पढ़ लो, लचक है लेकिन ईमान और अकीदे में जर्रा बराबर भी लचक इस्लाम ने कबूल नहीं किए। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के के अंदर तौहीद की दावत दे रहे थे, अबू तालिब से कुफारे मक्का ने कहा, अपने भतीजे से कहो तौहीद की दावत को छोड़कर बाकी जो कुछ कह ले मानने के लिए तैयार हैं, उसे चाहो उसे बादशाह बनाना है बादशाह बना लेंगे, उसे दौलत चाहिए मक्के की दौलत उसके कदमों में डाल देंगे, अगर उसे खूबसूरत से खूबसूरत शादी करनी है, लड़की चाहिए तो कुरैश की आला से आला नसब की खूबसूरत लड़कियां उनकी शादियों में उनके बीवी बना करके हम देने के लिए तैयार हैं। सरदार मानने के लिए तैयार
تخت دینے کے لیے تیار، مال و جوہر دینے کے لیے تیار، لڑکی حسن و جمال قدموں میں ڈالنے کے لیے تیار، صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ توحید اور عقیدے کی جو یہ دعوت ہے اس کو بولو، اس کو نہ بیان کریں، باقی کچھ بھی کہیں۔ ابو طالب آئے اپنے بھتیجے کے سامنے اور کہا بھئی بیٹے اس طرح کے مطالبے ہوئے ہیں۔ نبی کائنات نے کہا لو وضع الشمس فی یدی، اگر سورج میرے داہنے ہاتھ میں اور چاند میرے بائیں ہاتھ میں لا کے رکھ دیں۔ وہ یہ تخت کی بات کر رہے ہیں، دولت کی بات کر رہے ہیں، حکومت کی بات کر رہے ہیں، حسین سے حسین لڑکیوں کی بات کر رہے ہیں، زر و جواہر کی بات کر رہے ہیں میری ٹھوکروں پر۔ توحید کی یہ دولت اس سے بڑھ کے کوئی دولت کائنات میں ہو سکتی؟ نہ ہمیں حکومت چاہیے، نہ ہمیں دولت چاہیے، نہ ہمیں لڑکی چاہیے، نہ ہمیں زر و جواہر چاہیے، نہ سرداری چاہیے، ہمیں اللہ کی وحدانیت کا کلمہ چاہیے، بس ایک اللہ، لا الہ الا اللہ، تملک العرب والعجم، لا الہ الا اللہ کہہ لو، عرب و عجم کے مالک ہو جاؤ، ہم کو یہ چاہیے بس میری ٹھوکروں کے اوپر۔ عزیزان گرامی، اسلام نے کبھی اصول سے سودا نہیں کیا ہے، فروعات جو ہیں نماز روزے حج زکات نو پرابلم، کمپرومائز ہو سکتا ہے، لیکن توحید سے کمپرومائز، توحید سے سمجھوتا، ایمان سے سمجھوتا ہرگز نہیں ہو سکتا ہے۔ جو مال چاہو تو مال دیں گے، جو جان چاہو تو جان دیں گے، مگر یہ نہ ہوگا ہرگز ہم سے نبی کا چاہو جلال دیں گے۔ یہ جو چاہو جلال ہے عقیدے کی، ایمان کی، جو دولت ہے، سب کچھ لٹ جائے لیکن یہ اگر باقی ہے تو سب کچھ باقی ہے۔ یہی ہماری عزت و وقار ہے، یہی ہمارا ایمان ہے، یہ ہماری جان ہے۔ نبی کہا تو یہ توحید اس سے سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ ہم آپ کو اس لیے اس موضوع کو بتا رہے ہیں کہ آج ہمارے بہت سارے کلچر ایک ہے، تہذیب ایک ہے، غیر مسلموں کے ساتھ رہن سہن، لین دین، ہنسی مسکرانے کو انہوں نے سب کچھ سمجھ لیا کہ بس سب کچھ رواداریوں کے اندر اپنا ایمان کا بھی سودا کر دو، بیٹی بھی دے دو، ان سے بھی لے لو، ان سے بھی لے لو، ان کی بیٹی تم لے لو، تمہاری بیٹی ان کو دے دو، مشرکوں سے، مشرکین سے۔ رواداریوں کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہم اپنی بہن کسی کے بسترے کے اوپر لے جا کے اپنے دوست سے اتنی محبت، کوئی بھی قوم، کوئی بھی برے سے برا آدمی بھی برداشت نہیں کرے گا کہ اپنی بہن اپنی ماں کو کسی کے بسترے کے ناجائز بستروں کے اوپر لے جا کے سلا دے، کرے گا؟ بولو، جب تم اپنی بہن، اپنی ماں، اپنی بیٹی کے اندر کسی کی مشارکت برداشت نہیں کر سکتے، بھلے وہ تمہارا سچا دوست کیوں نہ ہو، تو بھلا عقیدہ توحید کے اندر اللہ کے ساتھ مشارکت یا شرکت یا ساجیداری کسی کی برداشت کی جا سکتی ہے؟ یہی سب سے بڑا جھوٹ ہے جس کے مرتکب یہودی بھی ہیں اور عیسائی بھی ہیں، یہی سب سے بڑا جھوٹ ہے جس کی وجہ سے ان کے اوپر اللہ کی یہودیوں کے اوپر لعنت ہوئی ہے، اور جسے اللہ نے نصرانیوں کو، کرسچنوں کو اللہ نے گمراہ قرار دیا ہے۔ حضرت عیسیٰ نے نہیں کہا تھا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، حضرت عیسیٰ نے نہیں کہا تھا کہ میں اللہ کا بیٹا ہوں یا اللہ میرا باپ ہے، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ اللہ کسی کا باپ نہیں ہے، اللہ کسی کا بیٹا نہیں ہے، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، نہ وہ کسی کی بیوی ہے، نہ اس کا کوئی اس کی کوئی بیوی ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے، اللہ کے ساتھ انہوں نے، اللہ کہتا ہے لم یلد ولم یولد، بے نیاز ہے وہ، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، اللہ نے فرمایا یہ کہتے ہیں ظالم کی رب نے، اللہ نے، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، رحمان نے بیٹا بنایا، استغفر اللہ، رحمان نے بیٹا بنایا، وَلَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا، یقیناً تم نے بہت بھیانک اور بہت خطرناک بات کہی ہے، یہ بہت خطرناک جھوٹ ہے، یہی ہے بڑا جھوٹ، سب سے بہت بھاری بات ہے یہ۔ اللہ فرماتا ہے تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ، اتنی بھیانک، اتنی خطرناک جھوٹ اور بات ہے یہ کہ آسمان پھٹ جائے، آسمان پہ ڈال دو تو، بولو، تکاد السماوات یتفطر، آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، وتنشق الارض، اور زمین پھٹ جائے، وتخر الجبال هدا، اور پہاڑ زمین بوس ہو جائیں، ریزے ریزے ہو کے ڈہ جائیں۔ وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، انہوں نے الزام کیا لگایا، بہتان کیا لگایا، اور سب سے بڑا بہتان
अल्लाह को बेटा, कि अल्लाह ने बेटा बना लिया। किसको बोलो? किसको? ईसा अलैहिस्सलाम। वो खालिक, ईसा खालिक नहीं हो सकते, ईसा माबूद नहीं हो सकते, ईसा राजिक नहीं हो सकते, ईसा मालिक नहीं हो सकते। ईसा अलैहिस्सलाम नबी है, रसूल है, बस। इन्ना मसल ईसा का मसल आदम, ईसा ऐसे ही हैं जैसे आदम अलैहिस्सलाम। अल्लाह ने आदम को मिट्टी से बनाया और ईसा अलैहिस्सलाम को भी। उनकी मां सिद्दीका थी, काना याकुलान अत्ताम, और मां भी और बेटे दोनों खाना खाते थे। अल्लाह ने फरमाया खाना खाते थे। खाना तो सिर्फ एक, खाना क्यों खाते थे? आदमी खाना क्यों खाता बोलो? क्यों खाता? कई असबाब है खाने के, भूख लगती है, खाना खाता है तो पानी भी पीता है, प्यास लगती है। जो अल्लाह होता है उसे ना भूख लगती है ना उसे, बोलो, आदमी खाने के लिए मोहताज भी होता है, खाने के लिए मेहनत भी करता है। अब खाने के लिए तो ये सब बैठे हुए, ये खाने ही का करिश्मा है कि आपने अपना वतन छोड़ा है, अपना मुल्क छोड़ा, अपना बीवी, अपनी बीवी, बच्चे, आल औलाद, अपनी जमीन, अपनी जायदाद, अपनी प्रॉपर्टी, अपना सब कुछ छोड़ा, किसके लिए? पापी पेट का सवाल है। खाने के लिए छोड़ा, और जब आदमी खा लेता है तो फिर और भी चीजों का मोहताज बन जाता है। कहते हैं सर का बोझ बर्दाश्त तो हो जाता है लेकिन पेट का बोझ बर्दाश्त कोई कर सकता है? तो पेट का बोझ भी आता है, फिर उस बोझ को उतारने के लिए भी परेशान होता है आदमी, है कि नहीं? मोहताज होता है, परेशान होगा कि नहीं? अगर दो घंटे तीन घंटे अगर आप पेशाब और रोक लें तो क्या हशर होगा, देख लें आप, अगर हालत क्या होगी अगर आप इखराज ना हो। अल्लाह इन तमाम आयबों से, सुभान अल्लाह अम्मा युशरिकून, अल्लाह फरमाता है अल्लाह पाक है इन बेगैरतों की, इन शिरकिया बातों से जो अल्लाह के साथ ये लोग शिर्क करते हैं। कान याकुलान अत्ताम, दोनों माँ और बाप दोनों खाना खाते थे, ईसा भी खाना खाते थे और माँ भी खाना खाती, उम्मे सिद्दीका, और उनकी माँ सिद्दीका थी, नेक थी, सालिहा थी। अल्लाह अल्लाह फरमाता है वतखर्रुल जिबालु हद्दा, ढह जाए, ऐसी गलत बात, झूठी बात इन्होंने कही है कि आसमान ढह जाए। अंदाउ लिर्रहमान वलदा, कि उन्होंने रहमान के लिए किसी औलाद का दावा कर दिया, अल्लाह के लिए उन्होंने रहमान का दावा, रहमान के लिए, अल्लाह के लिए उन्होंने औलाद कैसे साबित कर दी? इतनी बड़े, इतना बड़ा झूठ और इतना भयानक और खतरनाक झूठ। अस्तग़फिरुल्लाह, वमा यंबगी लिर्रहमान अन यत्तखिज़ वलदा, हालांकि अल्लाह के लिए, रहमान के लिए मुनासिब नहीं है कि वो किसी को अपना, अपनी औलाद बनाए, किसी को अपना बेटा बनाए, किसी को अपना वलद बनाए। सूरह मरियम आयत नंबर 88, 89, 90, 91। अज़ीज़ाने गिरामी, आज कल जो मुरव्वत के नाम पर, टॉलरेंस के नाम पर, रवादारी के नाम पर मजहबी गुर्बत की बात हो रही है, बेशक कोई बात नहीं, मजहबी गुर्बत हमेशा, इस्लाम फला फूला है अपने गैरों के दरमियान अल्हम्दुलिल्लाह, उसका मकसद भी यही है कि वो गैरों में रहे ताकि वो इस्लाम की खुशबुओं से, वो गंदगियां, गंदे लोग उसकी खुशबू से फैजियाब होते रहें, वो भी इस्लाम के दायरे में दाखिल होते रहें, नर्क से बचते रहें, जहन्नम से बचते रहें, दोजख में जाएं। हर दौर में मुसलमान रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के अंदर यहूदियों के दरमियान रहते थे कि नहीं रहते थे? मक्के के अंदर मुशरिकीन मक्का कुफार के दरमियान रहते थे। इस्लाम हमेशा ऐसे ही माहौल में पनपा है, पला है, बढ़ा है आगे, लोगों को अपने दामन में उसात दे, उसात, अपने वसी चादरों में लोगों को पनाह देता रहा, अल्लाह की तरफ लोगों को बुला, यही इस्लाम की खूबी है, यही इस्लाम की खूबी अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये अल्लाह, यही इस्लाम ने, तो यही माहौल आप, लेकिन हदें हैं, कुछ हदूद हैं, कुछ हदें हैं, उन हदों को इस्लाम ने रखा है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, हम ये बात इसलिए बता रहे हैं ताकि आप इस माहौल, इस इस्लाम की इस नुक्ते को समझें कि आप हर माहौल में रहें लेकिन अपने हदूद में रहते हुए अपने वक़ार और अपना तशख़्ुस और अपनी जो शनाख्त और अपनी जो पहचान है मुसलमान की,
उसे बरकरार रखें कि हाँ आप मुसलमान हैं। कोई अगर आपसे कह दे, बहुत सारे लोग बड़ा चिढ़ते हैं भाई स्कूल में कॉलेज में बहुत सारी बातें सुनने में आ रही, किसी बच्चे को किसी टीचर ने कह दिया ये बच्चा मुसलमान है खड़े हो जाओ, ये बच्चे बच्ची मुसलमान है खड़े हो जाओ, तो उसके ऊपर एतराजात होते हैं कि भाई इनको आप मुसलमान कह के क्यों खड़ा कर रहे हैं, उनको मुसलमान कह के, अरे खड़े हो जाओ ना, हाँ हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम आप पवित्र हैं, आप पाक हैं, साफ हैं, एक अल्लाह, आप हैवान और जानवर तो नहीं है यार। ये हर चलते फिरते अंकर कंकर पत्थर सबको आप खुदा और ईश्वर और परमात्मा और अल्लाह समझें, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है, फरमा बरदार, मुसलमान मतलब फरमा बरदार, किसके फरमा बरदार, अपने पैदा करने वाले के फरमा बरदार, और जो मुसलमान नहीं है वो नाफरमान है, जो मुसलमान नहीं है वो कौन है, नाफरमान है, जिसने उसको पैदा किया, जिसने उसे जन्म, जिसने उसे पैदा किया, जिसने उसे तखलीक की, जिसने उसको आसमान दिया, जमीन दिया, सब कुछ दिया, उसी का वो गद्दार है, उसी का वो नाफरमान है, उसी का वो इनकारी, उसी के ऊपर झूठी तोहमतें लगाने वाला है, और जिसे अपने हाथों से बनाता है, जिसे अपने हाथों से तराशता है पत्थरों को, मूर्तियों को, सब कुछ उसी को सजदे करता है, ये सबसे बड़ा फ्रॉड है, ये सबसे बड़ा झूठ है, ये सबसे बड़ा मकर है, ये सबसे बड़ी गद्दारी है। जो बीवी शोहर जिसे खिलाता है पिलाता है, उसके नाखून से लेकर सर के बाल तक उसका ख्याल रखता है, पूरे एहसानात शोहर करता है अपने बीवी पर, वो बीवी उसका बिस्तरा भी गर्म करे और गैरों के बिस्तरों के ऊपर जाके सोए, उससे बड़ी फाहिशा और तबाइफ कौन हो सकती है, बोलो हो सकती है, ये वही मिसाल है मुशरिकीन की। तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर कोई कहता है आप मुसलमान हैं, जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूं, अल्लाह का शुक्र है मैं मुसलमान हूं, आप भी मुसलमान हो जाइए, आप भी एक अल्लाह की इबादत कीजिए, जिस अल्लाह ने आपको पैदा किया है उसके फरमा बरदार बनिए, हम जिसने हमको जिसने बनाया, जिसने हमें आंखें, जिसने हमें कान दिए, जिसने हमें हाथ दिए, जिसने हमें बोलने का सलीका दिया, जिसने हमें जमीन दिया, जिसने हमें आसमान दिया, हम गद्दार नहीं है, हम वफादार हैं, हम अपने मालिको मौला के पहले वफादार हैं जिसने हमें सब कुछ दिया है, और वो अल्लाह वही है, कुल हुवल्लाह लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन, यही हमारा अल्लाह है, यही हमारे अल्लाह की शनाख्त है, यही हमारा अल्लाह है। अज़ीज़ान गिरामी, तो कभी पस्त हिम्मत ना होया करो, और कभी तुमने भी अजीबो गरीब हालत बनाई हुई है, अल्लाह हिदायत अता फरमाए, बोलो आमीन। अब यार मुसलमान रहो तो मुसलमानों के तशख्खुस के साथ ज़ाहरी तौर पर पहचान रहे, खिंजीर बिल्ली खाने वाले, कुत्ते बिल्लियों खाने वाले चेहरे बना बना करके घूमते हो, शर्म करो, हलाल खोरों के चेहरे बनाओ, हलाल खोरों के चेहरे बनाओ, हराम खोर शिर्क करने वाले काफिर मजूसी ऐसे लोगों के चेहरे न बनाओ अपने, ना उनके लिबास पहनो, खालिफुल यहूद वन नसारा, नबी ने फरमाया यहूद और नसारा की मुखालफत करो, खालिफुल मुशरिकीन वल मजूस, मजूसी मोटी मोटी मोछें रखते हैं, तुम अपनी मोछों को पस्त रखो, तुमने भी बिल्ली जैसी मोछें रखी हुई हैं, बिल्ली के पुच्छी जैसी मोछें, बहुत सारे मुसलमान हैं, अब मोछों की करारी देखो, इसे बिल्लियों बिल्ली की दुमे जैसी मोछें, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए, ये मुसलमानों की पहचान नहीं है, मुसलमान पहचाना जाता है दूर से मुसलमान आप अपने अखलाक से, अपने लिबास से, अपने किरदार से। अलगरस क्रिसमस डे आने वाला है, मैं तमाम मेरी आवाज जहां तक पहुंच रही है और आप भी पहुंचाओ, हराम है किसी को क्रिसमस की मुबारकबादी देना, जब तुम कहते हो हैप्पी मैरी हैप्पी क्या कहते हो ना, इसका मतलब यह है कि तुम ईसाइयों का क्रिश्चनों का जो अकीदा है कि मेरा ईसा अल्लाह का बेटा है, उसकी खुशियों में तुम शरीक होकर उसे तुम भी एक तरह से अल्लाह का बेटा मानने पर खुशी का मजाहरा करते हो, यह कितना बड़ा गजब है, यह कितना बड़ा नुकसान है तुम्हारे ईमान का, तुम्हारे कुफ्र का, तुम्हारे शिर्क का। ईमान चला जाता है, कुफ्र आदमी करता है जब वो कहता है हैप्पी मैरी क्रिसमस। खुद ईसाइयों के बड़े बड़े, जैसे हमारे मुसलमानों में अच्छे लोग भी मौजूद हैं सच्चे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद पर जैसे हमारे यहां मनाते हैं 12 रबीउल अव्वल वही देख देख करके, जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि लततबिउन्ना सुनना मन कान क़ब्लकुम शिबरन बिशिबरिन, पैर से यानी बालिश से बालिश, पैर से पैर मिलाकर, कंधे से कंधा मिलाकर तुम अपने पहले लोगों की इत्तेबा करोगे, लौ दखलु फी जोहरा रब्बिन लदखलतुमु, अगर तुम किसी जब वो किसी जब की सुराख में दाखिल हुए होंगे तुम भी दाखिल होगे। قالوا اليهود والنصارى يا رسول الله, सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी हमसे पहले कहते यहूद और नसारा, قال بلى, तो आपने फरमाया हां वही और कौन, قال فمن, उनके अलावा कौन है, आज उन्हीं के नक्श कदम ईद मिलादुन नबी तुम मना रहे हो, वो आज ईद मिलादुन मसीह मना रहे हैं,
मसीह का बर्थडे मना रहे हैं, तुम जन्मदिन मना रहे हो। अरे किसी का भी जन्मदिन हो, मनाना हराम है इस्लाम के अंदर, चाहे तुम्हारा हमारा नबी क्यों ना हो, चाहे तुम्हारा हमारा बेटा क्यों ना हो। तुम हो किसी कोई भी अड्डे बड्डे फलाने डे ढकाने डे, ये मनाना हराम है इस्लाम के अंदर। समझ में बात आई? इसलिए किसी को हैप्पी, किसी को गप्पी, किसी को कुछ कहना ये भी हराम है, किसी को मुबारकबाद देना ये भी हराम है। गोया कि तुम उसका अकीदा, उसके अकीदे तामन वाले बिर व तक्वा। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह से पूछा गया, अगर किसी की बीवी क्रिश्चियन हो, ईसाई हो, और अगर वो 25 दिसंबर को अपने चर्च में जाना चाहती है तो क्या शौहर उसे इजाजत दे? इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा, शौहर को इजाजत देना हराम है, क्योंकि तामन अलल बिर व तक्वा, नेकी और भलाई पर मदद करो, बुराई पर किसी की मदद वाला तामन अलल इसमें वलुद्वान। अजीजा निगरानी, और आप हैं और हम हैं और हमारी आला औलाद है, हमारे कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स तलबा तालिबात हैं जो फूल पेश करते हैं, मुबारकबादियां पेश करते हैं, कार्ड बनाते हैं, अब मोबाइलों के जरिए, एसएमएस के जरिए, ट्विटर के जरिए, फेसबुक के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए हैप्पी बर्थडे, हैप्पी न्यू ईयर। ओहो, एक तो न्यू ईयर आ ही रहा है, हैप्पी न्यू ईयर अलग आ रहा है, यानी मुसीबत पे मुसीबत, बला पे बला, फितनों पे फितने तुम्हारे सामने। अजीजा निगरानी, अल्लाह से तौबा करो, अल्लाह से तौबा करो, ये झूठ है। जैसे 12 रबीउल अव्वल को नबी पैदा हुई है, ये भी झूठ है। अल्लाह के नबी की 12 रबीउल अव्वल को वफात हुई है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदा नहीं हुए, पर शैतान ने मुसलमानों को आपकी वफात की खुशी मनाने के लिए मिलादुन नबी का नाम दे दिया, और ये जाहिल मुसलमान गंवार शिकम परवर बुरे उलमा ये इसके नाम पर ले उड़े और खूब हलवे माढ़े दबा रहे। ऐसे क्रिश्चनों में 25 दिसंबर को ईसा अलैहिस्सलाम पैदा नहीं हुए हैं, बल्कि 25 दिसंबर को नमरूद मरा है, 25 दिसंबर को मसर में सूरज का देवता पैदा हुआ उनके कहने के मुताबिक, और यहूदियों ने इन जाहिल क्रिश्चनों को 25 दिसंबर को लगा दिया। और रूम के अंदर भी जो बादशाह था उसके यहां भी एक देवी थी, उसकी पैदाइश हुई थी, वो 25 दिसंबर को ही थी। इन मुशरिकों ने मिलकर इन क्रिश्चनों को भी मुशरिक बना दिया और ये 25 दिसंबर लगा दिया, वरना खुद बाइबल के अंदर, तौरात के अंदर कहीं से भी साबित नहीं है कि ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए, झूठ है। बल्कि कुरान तो यह कहता है ईसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो उस वक्त पेड़ों के अंदर रतब खजूरें आ चुकी थी, और रतब की खजूरें सर्दियों में, ऐ अरब देश में रहने वालों मुझे बताओ, रतब खजूर जो कच्ची पक्की होती है वो सर्दियों में आती है अरबों में, कब आती है? गर्मियों में आती। और अल्लाह ने कुरान करीम में फरमाया कि जब जब हमर चेहरा मरियम का और कहने लगी अल्लाह ये क्या है, अल्लाह ने फरमाया कि जाओ फलाने जगह पर, वहां खजूर का दरख्त है, वहां बैठो, वहुज़ी इलैकी बिजज़ई नखली, और जो नखल है खजूर का पेड़ है उसको हिलाओ, तो साकित अलैकी रतबन जनिया, तो ऊपर से कच्ची पक्की मीठी खजूरें निकलेंगी, वही खाओ और वही पियो, वही रहो। ये दलील है कि ईसा ठंडी में पैदा, बोलो, कुरान तो कुरान, बाइबल भी यही कह रहा है। लेकिन जैसे हमारे यहाँ के गुमराह जलील कुछ बदमाश किस्म के मुल्ला ने 12 रबी लोग 12 वफात, आज से 35-40 साल पहले हम कहते थे 12 वफात है, 12 वफात, इन जलीलों ने 12 वफात गायब करके ईद मिलादुन नबी के नाम पर हलवे माढ़े खा रहे हैं, ऐसे इनके रहबान और इनके पीर भी, इत्तखजू अहबारहुम व रहबानहुम अरबाबन मिन दूनिल्लाह, इन्होंने मौलवियों को, दरवेशों को अपने अलावा रब बना, अल्लाह के अलावा रब बना लिया, ऐसे ये भी रब बना। इसलिए मुसलमानों, ये क्रिसमस डे, ये मैरी हैप्पी, फलां हैप्पी, ढका हैप्पी, ये हराम है इस्लाम के अंदर। आगाह किए देता हूं मैं, बताइए दिए देता हूं, अपने अकीदों की हिफाजत करो, वरना शैतान इन अकीदों को खराब करके तुम्हें, तुम्हारी नमाज रोजे करवाएगा, लेकिन जब अकीदा ही खराब है तो नमाज काम आएगी ना, रुकू ना, सजदे ना, कुछ ना कुछ ना कुछ, तेरा दिल तो है सनमाशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। अल्लाह हमें खुदा से तुझको ना उम्मीदी, बुतों से ना उम्मीद, बुतों से उम्मीदें खुदा से तुझको, बता मुझे, बता तो सही और काफरी क्या है। अल्लाह हमें और हमारी आल औलाद को, आने वाली नस्लों को, और जो लोग भी हमारी आवाज़ सुन रहे हैं, अल्लाह उन सबको कहने सुने ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह शिर्क और कुफ्र के इन गलाज़तों से अल्लाह हमारी नस्लों को महफूज रखे, अल्लाह पूरी दुनिया को तौहीद और सुन्नत का आमिल बनाए, उसके ऊपर अमल करने वाला बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम वनफ़अनी वइयाकुम बिल आयात वज़िक्र हकीम।